programming languages which uses the concept of pointers like C and C++. Oh, someone wants to enter in the class. I said so many times people should be okay anyway. Yeah, so pointers are what? It is a variable which keeps the addresses of other variables. That is the simple concept of pointer. But you know, when you use pointers in your program, you will be obfuscating your code. Actually, you are making your code complex. But as the pointer is the one of the most important features available at C programming, we should always use it. Okay, whenever possible, we should use pointers, and we'll see how it is helpful. Now, so what can you do with addresses? When we have the variable of certain address, we can use this address to get the data from that particular address without using the name of the particular variable. Okay, so we can jump either left side or right side of the particular address by adding some constant value like plus 1, plus 2, or minus 1, minus 2, and so on. You will come backward or forward from a given address or reference. So it's extremely useful whenever we are implementing data structures like linked list. Sometimes you will be making trees, binary search trees. Then really you have to use the pointers. Without pointers, we cannot use it actually. So it's a dynamic memory allocation, one thing, a concept which is used with the C programming language. So in dynamic memory allocation, you have to use pointers. Otherwise, we cannot use memory dynamically. And all the memory our programs get is not static at all. It needs dynamic memory whenever we need. So whenever you need, and operating system allocates the memory, it is called dynamic kind of allocation. Okay, otherwise statically, when operating system gives your program the memory and you don't utilize that part of memory, then it go wasted because you are obstructing other real useful processes to get a useful resource like memory. So there is a concept of dynamic memory allocation, and which can be achieved using the pointer variable only. Now let's have the idea of physical and virtual memory. Then we can understand easily about the pointers and pointer variables. So what physical memory is? So you know, we use our systems, which is, so whenever you say physical memory means we are talking about some kind of hardware which is addressable. No, then you have in your system cache memory, random access memory, so in short we used to tell it RAM. Then we have hard disk, and sometimes you use pen drives or USB drives or some external CD drives. So these kind of memory, hard disk removable storage, are called secondary memory. And cache memory and RAM memory are the ones which sits on your processor itself. And these are the faster than secondary. So these kind of memory are called primary memory, like RAM and cache. And register is the fastest one, which is the part of your processor itself. Each processor has its own set of registers, sometimes general purpose registers, and sometimes other registers also get occupied using on your kit itself. Okay, so physical resources, you have memory and other physical resources, but when you have primary memory like RAM, and RAM is addressable, so one chunk of RAM, like you have put 4 GB, 8 GB RAM, it is divided into equal parts. Sometimes it is called pages or frames. So each frame will be of equal sizes. So whenever your program needs the memory, some of these frames will be allocated to your program. Okay, so you declare a variable like int A. Now it needs 4 bytes of space in your RAM. So your operating system will go and fetch a 4 byte memory. Means sometimes one frame is equal of 4 bytes. Sometimes it may be 2 frames may be equal to 4 bytes. It depends on the memory management of the processor. Okay, so totally we don't need to worry about those things. But as of now, we know that integer variable takes 4 bytes of memory, and whenever you declare an integer variable, operating system allocates you a 4 byte of memory. So it is an address. Actually, that frame will have an address physically, and
whenever we declare a pointer variable, an address of that integer can be stored in that pointer variable. Okay, and we can access the value using pointer variable also. We'll see how. So memory concept, you have to just think about physical memory is nothing but cache and RAM and other secondary memory like hard disk and removable storage like USB and C. But as I said, hard disk, RAM, USB drive, these are no static kind of thing where you don't execute particular data. Whenever you want to use data, for example, I can have 2 gigabytes of video file in my USB drive or on my hard disk, but until and unless you double click it, once you double click it, it comes to the RAM, then only it can be played. So to execute something on your system, it has to be in the primary memory, and which is RAM, your RAM, random access memory, and you have limited RAM space. Hard disk you can have 1 terabyte, 2 terabytes or whatever you want, but primary memory is always limited in size. At a max, someone might be using 16 GB of RAM, but in a laptop, maximum 8 gigabytes or so on. So we have a limitation on primary memory. And cache memory is, again, if faster than RAM, which sits just beside your processor, and it is its size in kilobytes only or megabytes. If you check your laptop, 6 megabyte cache is a good size of cache memory, okay? So you pay more, you will get more primary memory. But on an average, we have 6 megabytes of cache memory and up to 8 or 12 GB of RAM in our system. Then what is the virtual memory? Actually, these things are related with the operating system, but C programming just ask for the resources to your operating system. That's why we are discussing these details. So virtual memory is a concept where we have a larger file than the size of the RAM, but still we are able to play it. So virtual memory concept comes into the picture where you fool your processor that I have a larger chunk of RAM where I can be able to execute the file which is the larger than the RAM size of the system. So the virtual memory concept says that only call those frames inside the RAM which is going to be executed. For example, jaisa ki abhi keh rahe the hum ki agar 8 gigabytes ki bhi file ho mere paas to main usko bhi execute kar sakta hu apne system mein, but mere RAM ki size 4 gigabyte hai. To ye kaise ho payega? Ye tabhi ho payega ki hum processor ko dhoke mein rakhein ki mere paas 8 GB se zyada ka memory hai, yani RAM hai. To virtual memory ka concept ye kehta hai ki aap 8 GB ki jo file hai wo pura aap RAM mein copy nahi kare. तो ओनली सम फ्रेम्स, मतलब वीडियो फ्रेम्स में बटे हुए होते हैं, तो उसका जो फ्रेम अगले 10 मिनट तक एग्जीक्यूट हो सिर्फ उसी को लाएं, और फिर वो 10 मिनट वाला जैसे जैसे एग्जीक्यूट खत्म होता जाए एग्जीक्यूशन, उसको बाहर करते जाएं और फिर नए फ्रेम्स को एंट्री करें रैम में. तो ये वर्चुअल मेमोरी का कॉन्सेप्ट, मतलब ये एक एब्स्ट्रैक्शन लेयर बना देता है जो ऑपरेटिंग ये आपका प्रोसेसर जान रहा होता है कि मेरे पास ज़्यादा रैम है बट होता एक्चुअली में कम है आपके पास. ओके, सो सिर्फ याद रखो, कोई वर्चुअल मेमोरी पूछ लिया तो क्या कहेंगे उसको कि मतलब बड़े प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना हो और जगह कम हो, रैम कम हो, तो भी अगर आप कर पाते हो, देन योर सिस्टम इज यूजिंग वर्चुअल मेमोरी टेक्निक टू दैट. ओके, नाउ सो व्हाट आर द थिंग्स वी शुड कंसीडर अबाउट फिजिकल मेमोरी. सो एज आई सेड, यू हैव सीन हार्ड डिस्क, यूएसबी ड्राइव्स, रैम्स, कैश एंड रजिस्टर्स. दीज आर मेमोरी डिवाइसेस और मेमोरी एलिमेंट्स attached with your system, but then everything has a different size and speeds. No, it differs in speed. For example, register is the fastest memory element, second fastest is the cache, third fast is your RAM, and then your hard disk, USB drives, and so on. So these are you can in descending order, these speeds becomes decreased when you go towards the hard drives and USB drives. Then you become fast, memory elements becomes faster, and size becomes also smaller when we go with the speed. So when speed increase, size will decrease, and the cost will increase when the size will decrease and speed will increase. Okay, so register will be having the lowest possible size, because it has to sit on your processor's hardware itself. So for example, motherboard as of say, and
you might have seen the RAM. RAM we can easily identify and we can replace by our own hands in your laptop. Okay, so RAM is slightly larger, and cache memory is again smaller than RAM but larger than register memory. And then you know hard disk, how much it is, and you can feel it whenever your magnetic hard disk is rotating inside your laptop. So you can feel it. So no, the size is larger actually. Then we have some memory management techniques. Actually, it is the part of operating system, how it manages all the memory devices together. Okay. Then sometimes we have a part of code in our operating system, which helps to optimize the things. Okay. So whatever code you write, sometimes we used to write faulty codes, which always used to take resources without doing any useful kind of thing. Then the optimization algorithm will work. Actually, this is the part of compiler. So whatever programming language you are using, your compiler will optimize your code. Okay. So operating system moves around data in physical memory during execution. As I said, only the part which is going to be executed in the near future should be in your main memory, means in your RAM or in your cache. And these things will be done using your operating system itself, because operating system is the resource manager of your system. So it manages all the resources, and it manages very well, because your system nowadays don't crash at all, and because your operating system knows how to handle all the conversation between the devices. Okay, so now embedded processors, you know, some, no, like you have washing machines in our home, it also has an operating system since residing inside its small chip, and it does limited operations, like certain, you can see the timer enables, gets enabled in your microprocessor, sorry, sometimes oven, sometimes using your washing machine. It has an embedded system which has a small amount of operating system, and it does very basic things like it starts timer, and whenever timer gets zero, it will call you by making some sound. Okay, so these kinds of thing all are using memory elements, and all are using an operating system also. So virtual memory, I will not go into the details. As I said, a smaller RAM, but you have to execute a larger file, then virtual memory concept comes into the picture. So if you read operating system, this will actually, this is the part of operating system. I'm not going to make all details here. Now addressing variables, because we have to address our variables, we need a pointer. So every variable residing in memory has an address. As I said, your RAM is divided into the frames of equal sizes. So whenever our declared data's needs memory, you will be allocated some addresses. How many bytes you need, it will give you those many addresses for the particular data type, and then for your process, and then for your program. Okay. मतलब स्मॉलर से लार्जर की तरफ मैं जा रहा हूँ. सबसे स्मॉल एलिमेंट क्या है अपने पास, डेटा जो हम डिक्लेयर करते हैं, इंटीजर, कैरेक्टर, फ्लोट, डबल एंड सो मेनी थिंग्स. एंड देन अबव इट इज द प्रोसेस विच इज रनिंग एंड विच हैज योर डेटा टाइप्स विच इज यूजिंग द वेरिएबल डिक्लेयर्ड बाय यू, एंड देन योर प्रोग्राम इटसेल्फ. सो प्रोग्राम क्या हुआ, सबसे बड़ा पार्ट हुआ जो आप लिखते हो. तो एक प्रोग्राम के नीचे बहुत सारे प्रोसेसेस जनरेट हो जाते हैं. ठीक है, हर प्रोसेस आपका एक छोटा सा काम करता है, और फाइनली आपका पूरा प्रोग्राम इस तरह एग्जीक्यूट होता है. सो व्हाट डज एन हैव एन एड्रेस, तो इसके पास रजिस्टर वेरिएबल हो सकते हैं, उसका एड्रेस होता है कॉन्स्टेंट. अब रजिस्टर वेरिएबल्स अगर याद हो, जब हम डिफरेंट डेटा टाइप्स पढ़ रहे थे, तो वहाँ हमने रजिस्टर डेटा टाइप्स भी पढ़ा था, जहाँ पे हमें डिक्लेयर करना होता था रजिस्टर इंट ए. तो अगर ऑपरेटिंग सिस्टम देखता था कि प्रोसेसर का कोई भी रजिस्टर एम्प्टी है, तभी वो रजिस्टर एलोकेट कर पाता था, अदरवाइज वो ऑटोमेटिक डेटा टाइप की तरह डिक्लेयर हो जाते थे वेरिएबल. बिकॉज एज आई सेड, वी हैव लिमिटेड नंबर ऑफ रजिस्टर विथ आवर प्रोसेसर. तो प्रोसेसर का रजिस्टर कभी एम्प्टी होता नहीं यूजुअली, लेकिन आप चूंकि बहुत कोई ऐसा प्रोग्राम है जिसको जरूरत है रजिस्टर की, तो उसको ऑपरेटिंग सिस्टम एलोकेट करता है. बट अगर अवेलेबल नहीं हो पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम जब आप एग्जीक्यूट कर रहे थे अपने प्रोग्राम को, देन दैट रजिस्टर वेरिएबल विल बी ट्रीटेड एज एन ऑटोमेटिक वेरिएबल, एंड अकॉर्डिंगली यू विल गेट एन एड्रेस ऑफ योर रैम रेदर देन ए रजिस्टर्स एड्रेस.
देन वी हैव कॉन्स्टेंट्स लिटरल्स एंड प्रोसेसर डिफाइंस, तो इसका भी अपना एड्रेस हो सकता है, बिल्कुल होता है. वी हैव एक्सप्रेशंस, सो अनलेस रिजल्ट इज ए वेरिएबल. तो जब कभी आप कोई एक्सप्रेशन लिखते हो, फॉर एग्जाम्पल 1 + 2, दैट हैज़ टू बी एग्जीक्यूटेड, और एग्जीक्यूट होने के लिए इसको कोई मेमोरी लोकेशन चाहिए होता है, वहाँ पर से ही प्रोसेसर के पास आएगा रजिस्टर में, फिर एग्जीक्यूशन होकर उसका रिजल्ट स्टोर होने, तो इसको भी मेमोरी चाहिए. ठीक है, देन हाउ टू फाइंड एड्रेस ऑफ एन वेरिएबल, एड्रेस ऑफ ए वेरिएबल. तो एड्रेस ऑपरेटर, इसको एम्परसेंड ऑपरेटर भी कहते हैं, अगर आप माउस पॉइंटर को फॉलो कर रहे हो, तो ये एड्रेस ऑपरेटर यूजुअली कीबोर्ड में आपको 7th नंबर जो अपर कॉर्नर, सॉरी अपर रो में जो नंबर्स होते हैं लैपटॉप में या फिर कीबोर्ड में, तो आप यहाँ पे उस शिफ्ट दबा के यूज कर सकते हैं. ये एड्रेस ऑपरेटर एम्परसेंड इसको बोलते हैं. ठीक, तो आप देखो कैसे यूज करते हैं. यहाँ पे एक डिक्लेयर किया हमने वेरिएबल एन इक्वल टू 4, उसी तरह डबल पी आई इक्वल टू 3 point something, एंड यहाँ पे देखो हमने क्या किया, एक स्टार लिया. ठीक है, एस्ट्रिक बोलते हैं इसको, टेक्निकली आप एस्ट्रिक बोल सकते हो या फिर सिंपली स्टार बोल के काम चला सकते हैं. तो इंट स्टार पी एन, एक्चुअली पी एन इज फॉर पॉइंटर टू एन, सो हमने अभी हम यहाँ पे डिक्लेयर कर रहे हैं इसको पी एन, और इसको इनिशियलाइज किससे कर रहे हैं, एम्परसेंड लगा के इस वेरिएबल में एड्रेस ऑफ एन. हमने ये डिस्कस कर लिया, फिर भी मैं एकदम सही से बता रहा हूँ, धीरे से आप समझो इस बात को. तो एड्रेस ऑपरेटर लगाया मैंने किस पे, एक डिक्लेयर्ड वेरिएबल पे जो कि इंटीजर था. अब उसी टाइप का एक पॉइंटर वेरिएबल, किस डेटा टाइप का, इंटीजर डेटा टाइप का एक वेरिएबल जनरेट किया. इस वेरिएबल के नाम के आगे आपने स्टार लगा दिया, इसका मतलब सी का कंपाइलर ये समझ रहा है कि ये एक पॉइंटर वेरिएबल है और उसको हम एड्रेस उसमें स्टोर कर सकते हैं. किसका एड्रेस, तो किसी और वेरिएबल का एड्रेस जो कि इसी टाइप का हो, मतलब इंटीजर टाइप का हो. तो इन एन क्या था, इंटीजर टाइप का, और आपने इसके आगे एड्रेस ऑपरेटर लगा दिया, इसका मतलब एन का जो भी एड्रेस है वो किस में स्टोर हो गया, पी एन वेरिएबल में. पी एन वेरिएबल क्या है, पॉइंटर टू एन इंटीजर वेरिएबल. ओके, सो एड्रेस ऑफ इंटीजर एन इज गेटिंग कॉपीड इन टू पी एन पॉइंटर. उसी तरह डबल स्टार पीपीआई नाम का एक वेरिएबल जनरेट किया, वो एक डबल पॉइंटर वेरिएबल है और वो किसका एड्रेस रखेगा, डबल टाइप डेटा टाइप वाले वेरिएबल का. तो पी आई इज ए डबल टाइप डेटा टाइप, सॉरी डबल डेटा टाइप वेरिएबल, एंड इट्स एड्रेस कैन बी स्टोर्ड इन ए पॉइंटर विच इज ऑफ टाइप डबल. सो एड्रेस ऑफ ए वेरिएबल ऑफ टाइप टी हैज ए टाइप टी स्टार. सो इट्स वेरी सिंपल, जिस टाइप की वेरिएबल हो उसका एड्रेस उसी टाइप के पॉइंटर में स्टोर होता है. तो सिंटैक्स सिंपल क्या है इसका, डेटा टाइप का नाम, नेम ऑफ द वेरिएबल, प्रीसीडेड बाय एन एस्ट्रिक, कि आपका सिंपल सिंटैक्स हुआ किसी पॉइंटर वेरिएबल को डिक्लेयर करने का. डिक्लेरेशन और डेफिनेशन कोई जरूरी नहीं, एक ही साथ है, मतलब इनिशियलाइज वो हम बाद में भी कर सकते हैं, मतलब इस चीज को जो अभी एक साथ किया है उसको अलग अलग भी आप लिख सकते हैं. मतलब डबल स्टार पीपीआई लिख के यहाँ सेमी कॉलन देते, आगे लिखते पीपीआई इक्वल टू एम्परसेंड ऑफ पीआई, तो भी आपका काम चल जाता. आगे देखते हैं थोड़ा पिक्चोरियल फॉर्म में इसको और समझ पाएंगे आसानी से. तो डी रेफरेंसिंग एक टर्म्स आता है, जैसा मैंने कहा कि इंटीजर वेरिएबल में आप कोई वैल्यू स्टोर करते हो तो आप उसको डायरेक्टली वेरिएबल का नाम लिखते हो तो वो वैल्यू वहां से मिल जाती है हमें. बट क्या पॉइंटर वेरिएबल, चूंकि आप उस एड्रेस को लोकेट कर रहा है जिस पर वो वैल्यू रखी हुई है, क्या सिर्फ पॉइंटर वेरिएबल की मदद से उस वैल्यू को हम रीड या राइट कर सकते हैं उस एड्रेस पर के वैल्यू को, देन माई आंसर वुड बी येस, एंड इट दिस कॉन्सेप्ट इज कॉल्ड डी रेफरेंसिंग. ओके, सो लेट्स सी हाउ वी कैन डीरेफरेंस एड्रेस. ओके, डीरेफरेंसिंग मतलब किसी एड्रेस पे कोई वैल्यू रखी हुई है उसको पॉइंटर वेरिएबल की मदद से कैसे हम एक्सेस कर पाएंगे. तो डीरेफरेंसिंग पॉइंटर मतलब सेम वेरिएबल का नाम यूज करना है. ओके, सो ये यहाँ पे आप देखो इंट वेर इक्वल टू 10 एक बॉक्स है, ये मेमोरी का एक फ्रेम है. ओके, ये इसकी साइज 4 byte है और इसका फर्स्ट स्टार्टिंग एड्रेस 2008 है, यानी ये 2008 एड्रेस पे आपका रखा हुआ है आपका वेरिएबल वेर, इस एड्रेस पे जहाँ पे आपने 10 इसको इनिशियलाइज किया तो इस जगह पे वैल्यू 10 थी. अब मैंने एक पॉइंटर डिक्लेयर किया इंट स्टार पीटीआर, जिसमें कि इस पीटीआर किसको पॉइंट, अगर एड्रेस ऑफ वेरिएबल डाल दिया यानी कि ये पॉइंट करेगा इस एड्रेस को 2008 को, लेकिन अगर आप ये वैल्यू चाहते हो कि चेंज कर दें तो मुझे डी रेफरेंसिंग पॉइंटर यानी स्टार पीटीआर इक्वल टू 20 जब आप लिखते हो, सिर्फ पीटीआर इक्वल टू 20 लिखते तो एरर मिलता. क्यों, क्योंकि पीटीआर के पास क्या है, एड्रेस होना चाहिए, लेकिन जब स्टार लगा दिया आगे तो ये कहता है कि ओ जो पीटीआर के पास जो एड्रेस था
उस पे जो वैल्यू है हम उसको एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो स्टार पीटीआर इक्वल टू 20 लिखा, इसका मतलब आपने ये 10 को कट करके 20 को एंट्री दे दी यहाँ, तो यही कहलाता है डी रेफरेंसिंग। नाउ यू कैन सी वी हैव डिक्लेयर्ड ए डबल पॉइंटर वेरिएबल। डबल पॉइंटर का मतलब क्या, दो स्टार लगा देने का मतलब ये पीटीआर जो यहाँ पर है, एक्चुअली इसका नाम कुछ और होना चाहिए था, पीटीआर के बदले पीटीआर वन, यहाँ पे पीटीआर ही है क्योंकि सेम वेरिएबल का नाम हम नहीं रख सकते। ओके तो बट जस्ट इग्नोर करो उसको, ये समझ लो पीटी है। तो ये पीटी इक्वल टू एड्रेस ऑफ पीटीआर। अब पीटीआर का वेरिएबल मेमोरी में मान लो 3008 पे होगा, उसके एड्रेस को लोकेट कर रहा था पीटी वेरिएबल, ठीक है। लेकिन जब इसमें डबल पॉइंटर लगा के आप कुछ चेंज करो, कुछ वैल्यू कॉपी करोगे, तो डबल पॉइंटर है मतलब एक बार गया ये पीटीआर के पास, दूसरी बार चला गया किसके पास, पीटीआर वाले एड्रेस पे जो वैल्यू रखी हुई थी, यानी कि एड्रेस ऑफ वेरिएबल रखी हुई थी, उसके पास चला गया और वहां पे जाके चेंज कर दिया इसने। तो 30 आप वेरिएबल की वैल्यू आपने 30 कर दी क्योंकि यहाँ पे आपने डबल पॉइंटर पे वैल्यू को डीरेफरेंस कर दिया, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट सिंपल है, आगे हम प्रोग्राम के थ्रू भी समझेंगे। ओके सो अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा तो वो क्वेश्चन राइज कर सकता है, अदरवाइज प्रोग्राम जब यूज करेंगे तब देख लें। ओके नल पॉइंटर क्या है कि समटाइम्स हम पॉइंटर डिक्लेयर करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे इंट स्टार पीटीआर लिखा और इक्वल टू नल लिख दिया, इसका मतलब अभी जो पॉइंटर हमने डिक्लेयर किया इसको इनिशियलाइज हमने नहीं किया, इसको नल, तो नल मतलब कोई एड्रेस हम इसको स्पेसिफाई नहीं कर रहे हैं, ठीक है। पॉइंटर दैट डज नॉट रेफरेंस एनी थिंग इज ए नल पॉइंटर। ओके नल पॉइंटर डिक्लेयर करना जरूरी है, क्यों, क्योंकि अगर यहाँ पे आप इनिशियलाइज नहीं करते हो पॉइंटर, तो जो आपका कंपाइलर होता है इस पीटीआर को कुछ गार्बेज वैल्यू दे देता है। अब वो गार्बेज वैल्यू हो सकता है कि कोई रियल एड्रेस हो, तो फिर आपका प्रोग्राम जब एग्जीक्यूट करेगा तो आपको सेगमेंटेशन फॉल्ट, एक एरर होती है, वो मिलेगा आपको। क्यों, क्योंकि एक ऐसा एड्रेस हम यूज करना चाह रहा है मेरा प्रोग्राम जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम ने मुझे एलोकेट नहीं किया है, दैट एरर इज कॉल्ड सेगमेंटेशन फॉल्ट। इसीलिए जब भी हम पॉइंटर डिक्लेयर करें, आइदर वी शुड गिव एन एड्रेस ऑफ एनी वेरिएबल और वी शुड इनिशियलाइज इट विद द वैल्यू नल। सो नल के बदले आप कैपिटल एन यू एल एल लिख सकते हो यहाँ पे, एम्परसेंट वेर के बदले, ठीक है। और ये अच्छी प्रैक्टिस है कि हम नल यूज करें। तो कास्टिंग तो बाद में देखेंगे, लेट्स सी सम प्रोग्राम बिफोर वी मूव ऑन। एनी प्रॉब्लम टू एनी वन अंडरस्टैंडिंग दीज कॉन्सेप्ट, so you can either write in the chat box or you can raise your hand and ask questions, otherwise mujhe lagega ki aap sab samajh rahe ho, theek hai। okay anyway to yahan pe dekho ek simple program hai, ek variable humne declare kari int x। yahan pe main aapko ye batana chah raha hu ki address kya cheez hoti hai। let's copy this program and try to run it। okay turbo c compile। तो यहाँ पे हम कुछ कोड्स लिखेंगे और उसका मतलब देखेंगे कि वो कैसे काम करता है पॉइंट, ठीक है। तो सिंपल अभी कैपिटल में देख लो थोड़ा, यहाँ पे बड़ा करके वैल्यू। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि int x equal to 10, फिर एक सॉरी ये अभी ये प्रोग्राम हम देख रहे हैं कि सिंपली एड्रेस, ये x जो है इसको कौन सा एड्रेस एलोकेट कर रहा है आपका प्रोग्राम, वो हम प्रिंट करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो एड्रेस के लिए ये हम परसेंटेज पी यूज करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एड्रेस ऑफ एक्स आप लिखते हो रेदर देन एक्स, एक्स लिखोगे तो वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। ओके तो आपको एड्रेस ऑफ एक्स लिखना है। तो यहाँ पे देखो सेम प्रोग्राम है और रन करते हैं इसको, तो एक एड्रेस अभी प्रिंट होगा यहाँ पे। सो यू कैन सी ये 0x ये बताता है कि ये हेक्साडेसिमल में है एड्रेस, क्योंकि हेक्साडेसिमल में ये एफ एफ वगैरह चीज़ें यूज होती हैं, इसीलिए आप ये 0x ये बताता है और इसके आगे जो चीज़ें वो एक एड्रेस है। ये एड्रेस कितने बिट्स का हो सकता है, 64 बिट्स का या 32 बिट्स का, डिपेंड करता है कि कौन सा प्रोसेसर की एड्रेस बस की साइज क्या है। तो ये जो ऑनलाइन कंपाइलर है, जिस भी सर्वर पर ये प्रोग्राम रन कर रहा है, वो 64 बिट का है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने ये एड्रेस आपका हुआ हेक्साडेसिमल में लिखा हुआ, आप इसको डेसिमल में चेंज करोगे तो बहुत बड़ा नंबर होगा, क्योंकि 64 बिट सोच के देख लो कि कितना बड़ा, मतलब 64 बार 9 लिख दोगे तो आप काउंट नहीं कर पाओगे शायद, ठीक है, क्योंकि वो बिलियन ट्रिलियन से भी आगे चला जाएगा।
तो इसका एड्रेस, और हर बार जब मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा ना, तो कोई जरूरी नहीं एड्रेस कांस्टेंट नहीं होगा, क्योंकि ये रेंडमली कोई भी डायनामिकली आपको ये दिया जाता है जब आप एग्जीक्यूट। फॉर एग्जांपल अभी देख लो, लास्ट में सिर्फ याद रखो 43C है, इसको मैं एक बार और एग्जीक्यूट करता हूँ। देखो अब 43C नहीं है लास्ट में, बल्कि 64C है, बिकॉज एवरी टाइम यू एग्जीक्यूट योर प्रोग्राम योर वेरिएबल इज गोइंग टू गेट एन ए डिफरेंट एड्रेस। तो इसका सिंपल कॉन्सेप्ट यही है, ठीक है, कि आपने रन किया प्रोग्राम, जो भी एड्रेस उस समय खाली था ऑपरेटिंग सिस्टम के पास सबसे नजदीक वाला, उसको एलोकेट कर दिया उसने आप। ओके, सो नाउ लेट्स हैव अ लुक ऑन द पॉइंटर यूजिंग प्रोग्राम टू डेमोन्स्ट्रेट डिक्लेरेशन ऑफ ए पॉइंटर वेरिएबल। तो हमने इसको थ्योरेटिकली तो समझा, लेट्स एग्जीक्यूट इट अगेन यूजिंग। तो यहाँ पे देखो एक वेरिएबल, सो वी हैव declared a variable as well as initialized with the value 10. अब यहाँ पे एक pointer variable int star ptr हमने declare करा, जो कि एक integer pointer है, और उसमें address किसका डाला, इस x का डाला, ठीक है। और finally ये program कुछ कर नहीं रहा, सिर्फ ptr में address डाल रहा। अब देखो dereferencing यहाँ पे चूंकि हमें सीखना था, तो मैं इसको क्या करूँगा, printf यहाँ पे अपन थोड़ा सा वैल्यू ऑफ वेरिएबल एक्स इज, ठीक है, कॉमा, सॉरी यहाँ पे आपको देना पड़ेगा क्या, परसेंटेज डी, क्योंकि इंटीजर वैल्यू है। और यहाँ पे एक बार हम एक्स की मदद से प्रिंट करते हैं, तो 10 प्रिंट होना चाहिए। लेट्स सी, सो वी आर गेटिंग वैल्यू ऑफ वेरिएबल x इज 10। अब देखो यहाँ पे x बिना x की मदद के कैसे करते हैं, यानी यूजिंग डी रेफरेंसिंग कॉन्सेप्ट। तो हमारा पॉइंटर क्या था, ptr, तो हम यहाँ पे डी रेफरेंसिंग के लिए डी रेफरेंसिंग ऑपरेटर लगाएंगे, स्टार बोलते हैं इसको या स्ट्रिक बोलते हैं, और ये ptr एग्जीक्यूट करते हैं, विल वी गेट द सेम वैल्यू, यस। सो नाउ यू सी यू हैव द वैल्यू 10 हियर, बिकॉज यूजिंग डी रेफरेंसिंग कॉन्सेप्ट we have used the ptr because ptr was pointing to the x and we have just got the value. Now you can see here one more thing, so yahan pe thoda sa change karte hain, yahan kya karte hain, address print karenge is baar, theek hai, to main percentage p kar deta hu yahan pe, एड्रेस ऑफ वेरिएबल एक्स इज, सॉरी, तो एड्रेस के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, एम्परसेंड ऑपरेटर, तो यहाँ पे एक्स, सेम चीज अभी यहाँ पे पॉइंटर का भी एड्रेस करेंगे, तो दो अलग अलग आउटपुट हमें निकल के आए। एड्रेस ऑफ पी ओ आई एन टी आर पॉइंटर वेरिएबल पी टी आर इज, एड्रेस ऑफ, ये हमने लिखा और देखते हैं इसको एग्जीक्यूट करा, दो अलग अलग एड्रेस प्रिंट होने चाहिए। सो एक चीज देखो हमने क्या गड़बड़ करी, हमें यहाँ पे स्लैश एन कैरेक्टर लगाना चाहिए, एस्केप कैरेक्टर, जिससे कि हमारा नए लाइन में आउटपुट आए और देखने में अच्छा लगेगा, ऐसे समझ में नहीं आ रहा। सो यू कैन सी एड्रेस ऑफ वेरिएबल एक्स इज समथिंग डिफरेंट एंडिंग विथ 6B4, एड्रेस ऑफ पॉइंटर वेरिएबल इज समथिंग ending with 6B8, here you have 6B4, then you got 6B8, मतलब two consecutive address आपको मिला, और value of variable x is, you know, it is 10. So, but as I said, we can change the value using dereferencing. So यहाँ पे अगर हम लिखें star ptr equal to 10 plus 6, then this value should be changed to for the variable x. और यहाँ पे आप क्या प्रिंट करेंगे, हम x की वैल्यू 16। अब देखो यहाँ पे स्टार ptr हटा के x ही प्रिंट करते हैं डायरेक्ट, तब भी आपको 16 ही मिलेगा, क्योंकि उस एड्रेस पे जो चीज रखी हुई थी हमने डी रेफरेंसिंग का मदद की मदद से हमने उसको चेंज कर दिया, तो यू आर गेटिंग द आउटपुट 16 यूजिंग दिस स्टेटमेंट। यहाँ पे अगर आप ptr इक्वल टू 10 प्लस 6 करोगे
then you will get an error. Okay, don't do that. Always use a star for dereferencing and changing the value of the variable for which your pointer variable is having the address. Okay, so yeah, so next concept is, okay, so anyway, I think I have shown you the idea of using it. एनीवे एक डायग्राम की मदद से भी आप ऐसे समझ सकते हो, मान लो ये var वेरिएबल थी, उसका एड्रेस ptr पॉइंटर था जिसमें रखा हुआ था, ये प्रोग्राम एक्चुअली वही है कि स्टार ptr में एड्रेस और वेरिएबल रखा, अभी वेरिएबल की वैल्यू 10 थी, तो ptr में कौन सा एड्रेस, किसका एड्रेस रखाएगा, इस var का, तो var का एड्रेस देखो लास्ट में dd4 यहां पर है, dd4 तो यहां पे ये रखा हुआ रहता है, लेकिन जब स्टार ptr करते हो ना तो ये 10 को लोकेट करने लगता है, मतलब उस एड्रेस को, तो स्टार पीटीआर का मतलब ये स्टेन की बात हम कर रहे थे, सिर्फ पीटीआर की बात जब कर रहे होते तो आप इसकी बात कर रहे होते, ठीक है, तो एक एग्जांपल यहाँ भी देख सकते हैं, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अभी देखो एड्रेस ऑफ, यहाँ पे पॉइंटर वेरिएबल नहीं, तो एड्रेस ऑफ वेरिएबल एक्स को हम पीटीआर की मदद से प्रिंट करना चाह रहे हैं, तो हमने सिर्फ पीटीआर यहाँ पे लिखा, पीटीआर का मतलब क्या, पीटीआर वाले एड्रेस पे जो वैल्यू रखी हुई है वो प्रिंट करना, तो पीटीआर वाली एड्रेस पे कौन सी वैल्यू हमने रखी है, एड्रेस ऑफ एक्स रखी है, तो देखना इस बार दोनों एड्रेस ये सेम प्रिंट होना चाहिए, तो लेट्स सी, हैव अ लुक, लेट्स सी, यू हैव गॉट द सेम एड्रेस फॉर बोथ एक्स, इस स्टेटमेंट से भी आपने लास्ट में 904 आपके है, और इस, जबकि यहाँ आपने पीटीआर यूज किया, बिकॉज पीटीआर इज ऑन ए डिफरेंट एड्रेस and it is keeping the value of address of x on its allocated address, that's why you are getting the same value for either ampersand x or the ptr which is pointing to the variable x. Okay, so you did you get the idea of pointer, please let me know, now I want some answer from all of you, at least some of you can reply telling me that yes you got the idea of pointers. Are you people listening what I'm telling? Please reply. Yogendra Kumar, are you there? Yogendra? Yes, sir. Hey, बोलते क्यों नहीं, जो पूछ रहा हूँ इतने लोग हैं. Ankit, did you get the concept of pointers? Yes, sir. If you people don't reply, how would I know? Jitasa Jain, did you get the idea? No, they are sleeping. Kanika? Yes, sir. Did you get the idea of pointers? Yes, sir. Yes. Should we move on? Okay, let's see some other ideas. Okay, anyway, I hope you are getting. Please reply करते रहो बीच बीच में, जिससे पता चले कि हाँ समझ में आ रहा है लोगों. Okay sir. Okay. खास करके जब मैं पूछूँ तब तो कम से कम reply करो. Okay. So अब now, as I said you earlier in earlier classes, C programming offers you a new concept of casting, type casting. Sometimes we can type cast a variable's data type, and चूंकि पॉइंटर भी एक वेरिएबल है, सो वी कैन कास्ट इट्स डेटा टाइप ऑल्सो, बिकॉज माइट समटाइम्स वी माइट डिक्लेयर ए पॉइंटर ऑफ टाइप इंटीजर, बट ऑन अ लेटर पॉइंट ऑफ टाइम इन योर प्रोग्राम यू वांट इट टू कीप द एड्रेस ऑफ ए फ्लोट डेटा टाइप, देन यू कैन कास्ट दिस पॉइंटर, बिकॉज एनी वे इट हैज टू कीप द एड्रेस. ओके, एंड एड्रेस की टाइप तो सेम होती है क्योंकि वो इंटीजर ही होता है एड्रेस. ओके, so address is a thing which is in an integer itself. okay, तो हम cast कर सकते हैं, declare ना भी करा हो उस data type से, but then dynamic casting आप use कर सकते हो. तो casting का concept very simple है. तो यहाँ देख लो, यहाँ पे हमने क्या किया, मान लो कि PPI एक pointer integer type का था, तो हम इसको type cast कर, तो यहाँ पे हमने क्या किया, parenthesis के बीच में double लिख के जिस भी data type में cast करना हो उसका नाम followed by an asterisk. okay, then you will type cast the pointers. It's very easy. So pn originally of
ये पीएन जो आपको दिख रहा है ये शुरुआत में क्या था, इंटीजर पॉइंटर था, बट आप आपने इसको क्या दिया, डबल बना दिया, और वो उसकी वैल्यू पीपीआई में स्टोर हो रही है, वो एक अलग कॉन्सेप्ट है। तो ठीक है, एड्रेस को हम कॉपी भी कर सकते हैं एक वेरिएबल से दूसरे वेरिएबल, सेम डेटा टाइप का अगर हो पॉइंटर, तो यहाँ पे पीएन को आपने टाइप कास्ट कर दिया। पीएन पहले क्या था, इंटीजर टाइप का पॉइंटर था, बट नाउ इट इज ऑफ टाइप डबल पॉइंटर, सो यू कैन कीप द एड्रेस ऑफ ए वेरिएबल विच इज ऑफ टाइप डबल यूजिंग पीएन। अर्लियर वी कुड नॉट यूज बिकॉज इट वॉज ए इंटीजर वेरिएबल, सॉरी इंटीजर पॉइंटर वेरिएबल। सो इम्प्लिसिट कास्ट समटाइम्स वी कैन डू, अगर वॉइड पॉइंटर आपने ये करा है, डिक्लेयर किया है, तो वो किसी भी टाइप का वैल्यू रख पाएगा, मतलब किसी भी टाइप के वेरिएबल की, वॉइड मतलब होता है कुछ नहीं, ओके, वॉइड इज सम ए कीवर्ड विच कैन बी यूज टू डिक्लेयर वेरिएबल्स ऑल्सो, पॉइंटर वेरिएबल्स स्पेशली, सॉरी पॉइंटर वेरिएबल्स, एंड इट कैन कीप द वैल्यू ऑफ एड्रेस ऑफ एनी काइंड ऑफ वेरिएबल। सो ये इसको इम्प्लिसिट कास्टिंग बोलते हैं, मतलब मैंने पॉइंटर वॉइड पीटीआर स्टार पीटीआर किया और पीटीआर इक्वल टू एड्रेस ऑफ ए, और जो कि ए का टाइप था इंट, तो आप ऐसा कर सकते हो, देयर इज नो प्रॉब्लम। सो डी रेफरेंस पॉइंटर हैज न्यू टाइप रिगार्डलेस ऑफ रियल टाइप ऑफ डेटा। जब पॉइंटर को डी रेफरेंस करते हो, मतलब स्टार लगा के यूज करते हो, बाद में डिक्लेरेशन के बाद जब भी स्टार लगाते हो, तो वो उस डेटा टाइप का बन जाता है जिस डेटा टाइप का एड्रेस आपके पास था, तो इस रिगार्डलेस ऑफ किस टाइप का डेटा था उससे मतलब नहीं है। डी रेफरेंसिंग पॉइंटर हैज ऑलवेज न्यू टाइप। जैसा मैंने कहा सेगमेंटेशन फॉल्ट्स, पॉइंटर जब भी यूज करते हैं तो एक दिक्कत रहती है सेगमेंटेशन फॉल्ट्स की, तो ये तभी आता है जब आप कोई ऐसा एड्रेस यूज करने की कोशिश करते हो जो कि आपके प्रोग्राम को एलोकेट नहीं हुआ है। ठीक है, जैसा कि एग्जांपल में मैंने कहा था आपको कि पॉइंटर डिक्लेयर हमने कर दिया बट इनिशियलाइज नहीं किया, तो एक गार्बेज एड्रेस उसको मिला हुआ है, बाय डिफॉल्ट कंपाइलर ने दिया, ऑपरेटिंग सिस्टम ने नहीं, तो जब वो यूज करना चाहेगा, आप डीरेफरेंस करना चाहोगे उस एड्रेस पॉइंटर को, तो यू विल गेट ए सेगमेंटेशन फॉल्ट सेइंग दैट दिस एड्रेस डजंट बिलोंग टू यू। ओके, सो अब देखो कॉल बाय वैल्यू कॉल बाय रेफरेंस उस दिन हमने समझा था, तो आज उसका आज आप उसको अच्छे से समझ पाओगे। तो सिंपल कॉल बाय वैल्यू क्या होती है कि सिर्फ हम वैल्यू की बात करते हैं यहाँ पर, तो किस टाइप की वैल्यू, लेट मी जस्ट इंट्रोड्यूस यू, तो एक सेकेंड आपको मेरे साथ बना रहना पड़ेगा थोड़ी देर, मैं क्या करता हूँ इसको कॉपी करता हूँ। तो यहाँ पे ओके, सो वी हैव ए कॉलिंग फंक्शन स्वैप, लेट्स इट, स्वैप फंक्शन डिक्लेयर करते हैं कॉल बाय वैल्यू के लिए, इसको प्रिपेयर करते हैं अपने फंक्शन को। ठीक है, तो ए एंड बी, नाउ इसको डिलीट करते हैं क्योंकि हम समझेंगे इसको बाद में ये क्या है। तो यहाँ पे आप इंट और void swap, नो प्रॉब्लम, एक फंक्शन लिखने की कोशिश कर रहा हूँ मैं कॉल बाय वैल्यू के लिए। तो void swap हमने लिया int x कॉमा int y, ये फंक्शन ओपन करा यहाँ पे, और यहाँ पे कॉन्सेप्ट लिख रहा हूँ मैं, तो मैंने एक वेरिएबल और int temp डिक्लेयर किया। ओके, तो आपने x इक्वल टू लिखा temp, अरे temp इक्वल टू x, वो बाय डिफॉल्ट कैपिटल हो जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, temp इक्वल टू x और x इक्वल टू y, और लास्ट स्टेटमेंट क्या होगा, कोई किसी को आइडिया हो अगर वैल्यू चेंज करना हो तो y equal to temp, क्योंकि void है तो हम कुछ return नहीं कर रहे हैं इस function से। okay, let it be a small y, small x, small t, small i and a small v, तो save करते हैं। ठीक है, okay, so now have a look here, ये मेन फंक्शन में मान लो ये कॉल करा हमने स्वैप को। ठीक है, तो सिंपल कॉल क्या हुआ, स्वैप ए कोमा बी, जब आप सिंपल ए बी लिखते हो,
ए बी इनिशियलाइज ऑलरेडी फाइव और सेवन से, तो ए का मतलब आप फाइव की बात कर रहे हो, बी का मतलब सेवन, तो वो चला गया कहाँ पे, इसके पास, पॉइंट्स ऑफ कॉलिंग फंक्शन, सॉरी कॉल्ड फंक्शन के पास, यानी कि फॉर्मल पैरामीटर्स क्या हो गए, एक्स इज बीइंग रिप्लेस्ड बाय द वैल्यू फाइव, बी इज बीइंग रिप्लेस्ड बाय द वैल्यू सेवन। अब यहाँ पे हमने एक टेम्पररी वेरिएबल लिया, टेम्पररी में एक्स की वैल्यू रख दी, एक्स में वाई की वैल्यू कॉपी कर दी, और फिर इस वाई इक्वल टू टेम्प, यानी टेम्प में चूंकि अब एक्स थी तो वाई इक्वल टू एक्स हो गया, एक्स इक्वल टू वाई हो गया। बट डज दिस कॉन्सेप्ट मेक एनी चेंजेस इन द वैल्यू ऑफ वेरिएबल ए एंड बी? आंसर इज नो, क्योंकि क्या है, ए और बी लोकल है, जो कॉलिंग फंक्शन है, फॉर एग्जाम्पल कॉलिंग फंक्शन मान लेते हैं मेन के अंदर ये कॉन्सेप्ट लिखा हुआ है, मैं थोड़ा सा मेन भी यहाँ पे लिख ही दूं, कंफ्यूजन ना हो अपना, ठीक है, और मेन को कर दिया क्लोज। तो मेन अपना क्या था, कॉलिंग फंक्शन था, वहां से हमने कॉल किया फंक्शन स्वैप को, स्वैप का डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई थी, जिसमें कि हमने कॉन्सेप्ट लगाया था कि स्वैप हो जाए, लेकिन ए और बी की वैल्यू स्वैप नहीं होगी इन एक्चुअल, आप यहाँ पे स्वैप क्या है, एक्स और वाई वेरिएबल की वैल्यू स्वैप हुई, विच डज नॉट मेक एनी चेंजेस इन द वैल्यू ऑफ ए एंड बी। सो दिस काइंड ऑफ कॉलिंग इज कॉल्ड कॉल बाय वैल्यू, जहां पे आपने वैल्यू की मदद से इस फंक्शन को कॉल किया। अब देखो कॉल बाय रेफरेंस दूसरा कॉन्सेप्ट है, जिसकी मदद से हम ए और बी की वैल्यू को किसी और फंक्शन में चेंज कर पाएंगे। ओके, वो कैसे होगा, जब एड्रेस ए और बी का एड्रेस अपने पास रहेगा, और जब भी एड्रेस की बात आएगी तो किसकी बात होगी, पॉइंटर की बात होगी। ओके, सो लेट्स हैव अ लुक। ओके या सो आप देखो कॉलर्स मतलब जिस कॉलिंग फंक्शन से हम कॉल्ड फंक्शन, कॉल फंक्शन के अंदर कॉलिंग फंक्शन के वेरिएबल्स की वैल्यू को कैसे चेंज कर रहे हैं, तो हम यूज क्या यूज करेंगे, कॉल बाय रेफरेंस। तो लेट्स हैव अ लुक, ये अपना कॉलिंग फंक्शन था जहां से हमने स्वैप को कॉल किया, लेकिन अब देखो ए और बी के बदले क्या किया, एड्रेस ऑफ ए और एड्रेस ऑफ बी से कॉल किया, तो हम एड्रेस की बात कर रहे थे, तो ये एड्रेस, अब एड्रेस किस में स्टोर होता है, पॉइंटर वेरिएबल में, तो पहले जहां पे एक्स और वाई से लिखते थे, अब आपने एस्ट्रिक लगा के एक्स और वाई लिखा, मतलब एक्स वाई एक दो पॉइंटर्स हैं, अब वो किसको एड्रेस कर रहे हैं, ए के एड्रेस को और बी के एड्रेस को, और ए पर जो वैल्यू थी पांच और बी पे थी सेवन, और इस ये सिंपल ये थ्री लाइन का जो कॉन्सेप्ट है वो ये बता रहा है कि आप वैल्यू को एक्सचेंज कर रहे हो, मतलब दो वेरिएबल दिए हुए हो, तो वेरिएबल की वैल्यू स्टार लगा के आप करते हो, तो आपने स्टार लगा दिया, मतलब ए की वैल्यू को आप लोकेट कर रहे थे, उसको टेम्प में डाला, और फिर एक्स पे जो वैल्यू थी, एक्स के एड्रेस पे जो वैल्यू थी उस पे आपने वाई की वैल्यू डाल दी, तो एक्स बदल गया वाई की वैल्यू से, मतलब ए बदल गया बी से, तो ए के बदले हो गई, ए की जगह पे हो गई सात, और टेम्प में जो एक्स रखा था उसको वाई में कॉपी कर दिया, तो वाई की वैल्यू हो गई एक्स, तो आपने यहाँ पे वैल्यू को चेंज कर दिया इसके एड्रेस पे जाके, ए और बी के एड्रेस पे जाके, तो नाउ ए बिकम्स, अब अगर यहाँ पे मैं प्रिंट करूँ ए और बी को तो क्या निकल के आएगा सामने, बी की वैल्यू आएगी फाइव, ए की वैल्यू आएगी सेवन। लेट्स डू दैट यूजिंग आवर, हियर वी कैन मेक दैट, सो प्लीज बी विथ मी, यहाँ पे थोड़ा सा हमें काम करना पड़ेगा, एक एड्रेस की जरूरत, दो प्रिंटअप की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करते हैं, कॉल कर लेते हैं, एक में पहले कर लेंगे बाद में कर लेंगे और अपना काम हो जाएगा। प्लीज बी विथ मी, इंट ए इक्वल टू टेन कॉमा बी इक्वल टू फिफ्टीन, इसी तरह यहाँ आगे लगा देंगे स्टार, एक्स इक्वल टू, मैं थोड़ा शॉर्ट में चल रहा हूँ, एड्रेस ऑफ ए हो सकता है, और फिर स्टार, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक्स पी टी आर कर देता हूँ, मतलब पॉइंटर एक्स के लिए, सॉरी ए पी टी आर, ए अंडर स्कोर पी टी आर ज़्यादा अच्छा लग रहा है, और यहाँ पे स्टार लगा के, सॉरी बी अंडर स्कोर पी टी आर, इसका एड्रेस रखें इसमें बी, बी की एड्रेस को रखें, ठीक है। अब यहाँ पे जो प्रिंटफ है, प्रिंट ऑफ वैल्यूज ऑफ रेदन वैल्यू ऑफ ए एंड बी, वैल्यूज ऑफ ए एंड बी आर, क्योंकि वैल्यू है तो डी
एक स्पेस देके फिर से डी, कि दो वेरिएबल है आपके पास और यहाँ पे एड्रेस ऑपरेटर नहीं यूज करेंगे ए और बी। ये फंक्शन कॉल के पहले अब एक स्वैप कॉल करना है अपने को, स्वैप एक बार तो कॉल बाय रेफरेंस से ही डायरेक्ट करते हैं, तो कॉल करेंगे किससे, एड्रेस ऑफ ए से एंड एड्रेस ऑफ बी से। अब फंक्शन की डेफिनेशन थोड़ी नीचे जाके देते हैं, रीडेबिलिटी अच्छी होने के लिए इसको थोड़ा स्पेस खत्म कर देते हैं। Now we are writing, let's make it void only. So void swap. यहाँ पे अपने को दो pointer की जरूरत पड़ेगी, तो int star ptr1 comma int star ptr2, sorry 12 2। function की definition में आते हैं, तो यहाँ पे आप concept लिख सकते हो int m इक्वल टू वैल्यू के लिए क्या लिखेंगे स्टार पी टी आर वन, और यहाँ पे लिखे हुए आप स्टार पी टी आर वन इक्वल टू स्टार पी टी आर टू, और स्टार पी टी आर टू इक्वल टू आप क्या लिखोगे स्टार पी टी आर वन। तो आपने ये कॉन्सेप्ट लिख दिया, फंक्शन वॉइड है तो हमें कुछ रिटर्न करने की जरूरत नहीं है इस फंक्शन के लिए, और अपना लॉजिक ऑलमोस्ट बिल्ड है, और ये बस जस्ट वैल्यूज ऑफ ए एंड बी आर बिफोर एस डब्ल्यू ए स्वैपिंग। सॉरी ये क्या लिखते हैं यार, बिफोर स्वैपिंग एफ टी आर आफ्टर स्वैपिंग, यहाँ पे हमने लिख दिया है वैल्यूज After swapping values of variables a and b, यहाँ पे semicolon नहीं है तो ये error, let's run it. So now have a look. So we made some mistake I think here. So यहाँ पे temp ptr1 में यहाँ temp रखना था tmp, yes. So वार्निंग स्वैप फंक्शन, ओके वार्निंग को इग्नोर कर देते हैं थोड़ी देर के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। ओके नाउ लेट्स हैव अ लुक बिफोर स्वैपिंग। देखो स्वैप फंक्शन इस प्रिंटफ के बाद कॉल हुआ है, ठीक है, और एक प्रिंटफ इस स्वैप के बाद है, तो मतलब जब भी आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है तो मेन से एंट्री होती है, मेन से एंट्री हुई तो आपने एक वेरिएबल ए एक वेरिएबल बी डिक्लेयर किया था जिसमें ए की वैल्यू 10 थी बी की वैल्यू 15 थी, फिर आपने ए अंडरस्कोर पीटीआर नाम का एक पॉइंटर किया, उसमें एड्रेस ऑफ ए का डाला स्टार बी अंडरस्कोर पीटीआर में एड्रेस ऑफ बी डाला आपने, ठीक है, फिर फंक्शन आपने इसकी कोई जरूरत एक्चुअली थी नहीं यहाँ पे, तो हम इसको डिलीट कर दें, सॉरी इसकी कोई जरूरत नहीं थी, बताऊंगा क्यों। उसके बाद आपने प्रिंट किया वैल्यूज किसका ए और बी का, सिंपली फंक्शन कॉल नहीं हुई थी, और अब देखो फंक्शन कॉल होता है ना तो सिंपली आगे एग्जीक्यूट नहीं होती है, फंक्शन कॉल हुआ तो डायरेक्ट फंक्शन के पास जंप कर जाता है प्रोग्राम का कंट्रोल, तो स्वैप के पास आप आगे, स्वैप में क्या था दो वेरिएबल थे पीटीआर वन पीटीआर टू, तो पीटीआर में किसका एड्रेस आया, चूंकि आपने एड्रेस ऑफ ए से कॉल किया है तो पीटीआर पीटीआर वन पॉइंट करेगा एड्रेस ऑफ वेरिएबल ए, पीटीआर टू पॉइंट करेगा एड्रेस ऑफ वेरिएबल बी, और उसके बाद ये हंगामा हम कर रहे हैं, स्वैपिंग का ये कोड है तीन लाइन का, ठीक है, जिसमें एक टेम्पररी वेरिएबल लिया उसमें पॉइंटर वन की वैल्यू को डाला, फिर पॉइंटर वन में हम पॉइंटर टू की वैल्यू को डाल देते हैं, और पॉइंटर टू में स्टैम्प में जो जो कि पॉइंटर वन का वैल्यू रखा था उसको कॉपी कर देते हैं, मतलब एक्सचेंज कर दिया वैल्यू को, लेकिन चूंकि डी रेफरेंसिंग की मदद से स्टोर हो रहा है तो ए और बी की एड्रेस पे भी ये चेंज इफेक्ट
हो रहा है, तो हम बिफोर स्वैपिंग ए और बी की वैल्यू को प्रिंट कर रहे हैं और आफ्टर स्वैपिंग। तो ये प्रोग्राम जब अपना एग्जीक्यूशन खत्म किया तो फिर इस प्रिंटअप के पास आ गया, तो ये प्रिंट दोनों प्रिंट उसके बाद हुई। तो जब आपने रन किया अपने प्रोग्राम को, तो अपना आउटपुट आ गया। तो बिफोर स्वैपिंग 10 और 15 थी, आफ्टर स्वैपिंग क्या हो गया, 15 और 10 हो गए। तो ये अपना काम कर रहा है। तो ये कॉल बाय रेफरेंस, सो यू सॉ हाउ वी इंप्लीमेंटेड कॉल बाय रेफरेंस यूजिंग पॉइंटर वेरिएबल्स, हाउ यू कैन कॉल ए फंक्शन यूजिंग द एड्रेसेस ऑफ ए वेरिएबल, एंड सिंस वी हैव द एड्रेस वी कैन मेक चेंजेस ऑन द वैल्यूज व्हिच इज केप्ट ऑन दोस addresses using dereferencing pointer of the variables. Okay, so did you get the idea? Anyone having any problem getting this? ये बहुत important है, आगे चीजें complex होती जाएंगी जब array पढ़ूंगा, जब we will discuss array and then we will try to pass the array to a function, you will see lots of problems comes to get the idea. So यहाँ इसलिए मैं एकदम बहुत आपको बता रहा हूँ धीरे धीरे कॉन्सेप्ट, मतलब स्टेप बाय स्टेप बहुत आसानी से आपको समझ में आ रहा होगा। एनीवे दोज हु आर गेटिंग इट्स वेरी गुड, अदरवाइज आप फिर से एक बार एक्सप्लोर कर लेना। ओके सो या एनीवे ये क्वेश्चन मैं पूछना चाह रहा था आपसे, बट कोई बता सकता है? एक्चुअली मैंने डिस्कस नहीं किया स्ट्रिंग, तो शायद आप अगर इसको स्ट्रिंग ना समझो, सिंपली एक वेरिएबल समझो मैसेज। नो यू डोंट गेट इट एक्चुअली। सो या सो अभी हम एरे स्टार्ट करने जा रहे हैं। पॉइंटर का जो सिंपल कॉन्सेप्ट था, सिंपली पॉइंटर को आप कैसे समझ रहे थे, वो हमने अभी समाप्त किया है। सो आई हैव नॉट गोन टू द पॉइंटर अरिथमेटिक्स। बिफोर वी स्टार्ट पॉइंटर अरिथमेटिक्स, आई वॉन्ट यू ऑल टू गेट एन आइडिया ऑफ एरेज बिफोर मूविंग टू द पॉइंटर अरिथमेटिक्स, क्योंकि एक बार एरे समझ में आ जाएगा तो पॉइंटर और एरे को हम सिमिलरली पढ़ सकेंगे। जब एरे के चर्चा कर रहे होंगे तो हम पॉइंटर भी बता रहा हूँगा मैं, और जब पॉइंटर चूंकि सिंपल आइडिया है आपके पास, देन यू विल बी इजिली गेटिंग ऑल दिस हाउ वी कैन मूव in array from one point to another just using some constant values. Okay, so arrays kya hai, what are the arrays, can anyone have some idea, can you give some idea about array? Anyway, I want at least one of you to define array for me. सर एरे सर मतलब वेरिएबल होता है सर, जो है ना स्टोर करता है मल्टीपल वेरिएबल्स को। ओके मल्टीपल वेरिएबल्स, ओके नहीं मल्टीपल वैल्यूज को, मल्टीपल वैल्यूज, ओके ओके सही बोला। नाम क्या है सर? विनायक। ओके विनायक, व्हाट यू टोल्ड इज नॉट wrong, actually it's correct. Okay, so what's okay, so let me tell you a scenario where you can just understand the idea of declaring an array. Okay, I have to maintain a serial. Okay, for example, you have a register and you start writing names in a register, so you start from the one or sometimes from the zero. Because we are discussing arrays, let it be zero. So we start writing names in a register and we say 0th name is Aman, first position Rahul, second. So the person used to come, keep coming, and you used to write names in a register. Okay. So at 0th position, So let's say your roll number. I have to keep. Rather than name, चूंकि रोल नंबर मैं मानता हूँ कि आपका क्या है, एक नंबर है, मतलब चार पांच
डिजिट का कॉम्बिनेशन है, उस कॉम्बिनेशन को मुझे स्टोर करना है सम वेरिएबल्स में। तो एक तरीका तो ये होगा कि फॉर एग्जांपल 100 स्टूडेंट्स हैं मान लेते हैं अपने डी बैच में, तो मैं हर एक, और रोल नंबर स्टार्ट हो रहा है इस तरह से, हम रोल नंबर लिख लें 1001 फॉलोड 1002 1003 एंड सो ऑन। तो मैं 1001 के लिए एक वेरिएबल डिक्लेयर करूं इंट ए, फिर इंट बी 1002 के लिए, इंट सी 1003 के लिए एंड सो ऑन। इस तरह के बहुत सारे रोल नंबर से और उतने सारे वेरिएबल्स मैं डिक्लेयर कर रहा हूं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। मैं इतने सारे वेरिएबल्स डिक्लेयर करना काफी कंबरसम टास्क, कॉम्प्लेक्स टास्क हो जाएगा प्रोग्रामिंग के लिए। मुझे बहुत सारा कोड का लाइन तो सिर्फ वेरिएबल डिक्लेरेशन में चला जाएगा, फिर उसको इनिशियलाइजेशन में। तो मैं क्या करूंगा, मैं एक एरे जनरेट करूंगा। एरे ये कहता है कि सिमिलर टाइप ऑफ वैल्यूज अगर आपको स्टोर करना हो, देन एरे कहता है कि मैं पिक्चर, मुझे कंसीडर करो आप, मेरी साइज आप 100 रख लो और मैं आप, मेरा इंडेक्स आप यूज करो। तो एरे का इंडेक्स 0 से स्टार्ट होता है, 0, 1, 2, 3 अप टू एन, जो साइज आपने डिक्लेयर करी एन। तो मैं एक एरे डिक्लेयर करूंगा, चूंकि मैं जानता हूं मेरी क्लास में 100 स्टूडेंट है और मुझे 100 का रोल नंबर स्टोर करना है प्रोग्राम में, तो एक एरे की साइज 100 डिक्लेयर कर दूंगा। यहाँ पे आप देख रहे हो एक इंट एरे 8 है, तो यहाँ पे चूंकि 100 बच्चे हैं मेरी क्लास में तो मैं 100 डिक्लेयर कर दूंगा। अब ए आर आर सिर्फ एक वेरिएबल का नाम मुझे याद रखना है, तो मैं चलो ए आर आर नहीं रखूंगा, मैं रोल नाम से एक एरे डिक्लेयर कर दूंगा, इंट रोल नंबर 100 ब्रैकेट में 100 लिख दूंगा। इसका मतलब कि मैंने रोल नंबर इंटीजर टाइप का एक एरे जनरेट किया जिसकी साइज 100 है। अब उस एरे में सिर्फ मुझे एक ही नाम याद करना पड़ा वेरिएबल का, उसका वेरिएबल का नाम क्या है, रोल नंबर। तो रोल नंबर 0 इस पे मैं स्टोर कर दूंगा 1001 रोल नंबर को, रोल नंबर 1 ब्रैकेट में 0 लिखोगे आप और स्टोर करो, फिर उसी तरह रोल नंबर ब्रैकेट में 1। इसका मतलब ये है कि 0th इंडेक्स पे रोल नंबर 1001 है, फर्स्ट इंडेक्स पे रोल नंबर 1002 है एंड सो ऑन अप टू रोल 99, रोल नंबर 99 पे आपका 100th स्टूडेंट का रोल नंबर होगा। तो वेरिएबल सिर्फ एक डिक्लेयर करा, रोल नंबर नाम सनी तक 100 वेरिएबल, सिर्फ इंडेक्स चेंज कर दिया फ्रॉम 0 to 99, और इस तरह 100 नाम जो कि सिमिलर डेटा टाइप का था उसको मैंने स्टोर कर दिया। तो एरे डेफिनेशन सिंपल यही है कि इफ यू हैव टू स्टोर मल्टीपल एंट्रीज ऑफ सेम डेटा टाइप, देन डिक्लेयर एन एरे ऑफ दैट पर्टिकुलर डेटा टाइप एंड वट एवर साइज यू नीड यू गिव टू योर एरे। तो यहाँ दिक्कत क्या है, एरे के साथ शुरुआत में ही आपको एड्रेस डिफाइन करनी पड़ती है, हम डायनामिकली एरे के एड्रेस को चेंज नहीं कर पाएंगे। एरे 8 अगर मैंने ARR को 8 डिक्लेयर कर दिया तो ऐसा नहीं होगा कि प्रोग्राम के बीच में मुझे मन करेगा कि मैं इसका एड्रेस 16 कर दूं, ओके? तो वहां पे लिंक लिस्ट का कॉन्सेप्ट आता है, वो हम आगे देखेंगे। सो एरे व्हेनेवर यू नीड मल्टीपल वैल्यूज ऑफ सेम डेटा टाइप, डिक्लेयर एन एरे ऑफ दोज नंबर ऑफ वैल्यूज एंड स्टार्ट स्टोरिंग ऑन ऑल दोज indices of that particular array, ठीक है? तो primitive array is implemented in C. Primitive मतलब सबसे simple जो इस तरह से array create होते हैं। Array create करने का और भी तरीके हैं, string वगैरह के, वो हम बाद में देखेंगे। Primitive array is implemented in C using pointer to block of contiguous memory. और array की दूसरी खासियत क्या है कि array जो आपका store होता है, चाहे कितना भी बड़ा array declare करो, वो memory में contiguous location पे store होता है। मतलब अगर फॉर एग्जाम्पल अगर 10,000 लोकेशन पे एरे का पहला इंडिसेस 0 है, तो उसका दूसरा इंडेक्स यानी 1 इंडेक्स जो होगा, अगर वो इंटीजर डेटा टाइप है तो 1003 पे दूसरा होगा, क्योंकि 4 बाइट लेता है एक इंटीजर, तो हर चौथा बाइट एक अगला इंडेक्स होगा एरे का, ओके? सो एक्सेस करने के लिए, जैसा मैंने कहा एरे ऑफ 0 लिखोगे तो आप पहला इंडेक्स को एक्सेस करोगे, एरे ऑफ 1 लिखोगे तो दूसरे इंडेक्स को एंड सो ऑन। तो एरे भी क्या हुआ, एक पॉइंटर हुआ, किसका, वो एड्रेस लोकेशंस का, वो एड्रेस लोकेशन कंटिगस लोकेशंस पे रखे हुए हैं, ठीक है? तो एरे को इस तरह भी आप समझो, और सिर्फ एरे का जो नाम होता है ना, एरे के फर्स्ट इंडेक्स का एड्रेस होता है। मतलब जैसे कि देखो एरे इंट टाइप का था और मैंने इंटीजर टाइप का पॉइंटर पीए वेरिएबल डिक्लेयर किया और उसके आगे सिर्फ एर लिखा, इसका इक्विवेलेंट मतलब हुआ कि एड्रेस ऑफ एरे ऑफ 0 में लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है? लेट्स हैव ए लुक whenever I try to define an array here. Excuse me. Okay. So let's write a simple program to understand the array. You better get the idea. इसको मैं delete करूँगा यहाँ से और अपन इसको ऐसे नहीं करेंगे इस बार। तो int
एक एरे ए लिया, तो एरे का सिंटेक्स है ये, ठीक है। तो आपको ये ब्रैकेट लिखनी पड़ेगी ओपनिंग और क्लोजिंग, इसके अंदर आप साइज लिख दो। तो मैंने 10 दिया यहाँ पे, ठीक है। अब 10 साइज दी और मैं सोच रहा हूँ इंटीजर टाइप है, और एक फॉर लूप की मदद से मैं इस सबको फिल करना चाह रहा हूँ, तो ठीक है। तो यहाँ पे एक वेरिएबल एक्चुअली मैं और डिक्लेयर करना पड़ेगा मुझे आई, तो फॉर लूप के अंदर अपन आई इक्वल टू 0, आई लेस देन 10। तो कह रहे कि साइज 10 है, तो चूंकि इंडेक्स 0 से स्टार्ट होता है इसलिए लेस देन 10, नॉट लेस और इक्वल देन। और फिर आई को क्या करेंगे, प्लस प्लस करेंगे, ठीक है। फॉर का लूप ओपन करा, और यहाँ पे मैं चाह रहा हूँ कि ए में वैल्यू को रखूँ, तो ए ऑफ आई, मतलब यस ए ऑफ आई इक्वल टू आई प्लस 2, ठीक है। हर बार जो आई की वैल्यू होगी उसमें 2 जोड़ता रहेगा और वो एरे के डिफरेंट इंडेक्स में स्टोर होता रहेगा। अब ये आपने, सॉरी ये क्या हो रहा है, इसको इस फॉर लूप को एक बार और मैं कॉपी कर रहा हूँ, और इससे जब बाहर आ जाएगा तो फिर से आई की वैल्यू को मैं कर देना चाह रहा हूँ 0। तो यहाँ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ प्रिंट कर रहा हूँ, तो आई की वैल्यू 0 है, और यहाँ पे प्रिंट करेंगे अपन वैल्यूज को, ठीक है। तो कंट्रोल एक्स करा यहाँ पे प्रिंट, और ऑफ आई इक्वल टू, क्योंकि डबल कोटेशन में है तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ, ठीक है। क्या दूंगा यहाँ पे ए ऑफ आई। अब बहुत सारी चीजें इस कोड को लिखने के बाद क्लियर हो जाएंगी अपनी। तो यहाँ पे एक चीज और करते हैं, स्लैश कि हर वैल्यू नए लाइन में, तो यहाँ पे इनिशियलाइज कर रहा हूँ, यहाँ पे प्रिंट कर रहा हूँ, इंटीजर है तो परसेंटेज डी लिया है, स्लैश एन ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ए ऑफ 10, और इनिशियलाइजेशन के लिए मैंने फॉर लूप यूज किया है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि एक से ज्यादा वैल्यू थी। ओके, नाउ हैव अ लुक हियर। ओ ओ ओ, ये गलती क्या हुई यहाँ पे है, ये गलती हुई, ए ऑफ आई लिखा मैंने, यहाँ पे आई ना लिखते, यहाँ पे आप लिखो परसेंटेज बी, लिख सकते हैं। लेट्स ट्राई आई कॉमा एफ, शायद लिख सकते हैं, या एरर देना चाहिए, नहीं सही है। ओके, तो जैसा कि मैंने कहा कि इंडेक्स 0 से स्टार्ट होता है, तो आप देखो यहाँ पे पहले हमने क्या किया, डिक्लेयर करी साइज 10, ये इसका साइज थोड़ा सा बड़ा करते हैं, फॉन्ट साइज शुड बी लार्ज, ओके, या सो आई हैव डिक्लेयर्ड एन एरे ऑफ साइज 10, और उसकी टाइप क्या थी, इंटीजर, और फिर मैंने इनिशियलाइजेशन के लिए फॉर लूप लगाया, क्योंकि 10 वैल्यू थी, 10 बार में इक्वल टू साइन लिख के नहीं, मतलब थकना नहीं चाह रहा था, तो मैंने फॉर लूप यूज किया, जहां 0 से लेके कहां तक जा रहे हैं, 9 तक, क्योंकि लेस देन 10 मतलब 0 से 9, और आई की वैल्यू 0 के बाद 1, 2, 3 एंड सो ऑन। उसी तरह प्रिंट करने के लिए सिंपल, जैसे और वेरिएबल को करते हैं, एरे ऑफ परसेंटेज ये दिखने के लिए कि एरे ऑफ 0 पे क्या है, नहीं है, वगैरह वगैरह के लिए मैंने प्रिंट करा, तो फिर इस और वैल्यू के लिए मैंने ये वाला परसेंटेज डी यूज किया है, और ये आई के लिए यहाँ जो इसके अंदर परसेंटेज डी, डबल कोटेशन में आप जो चीज लिखते हो वो प्रिंट हो जाता है, क्योंकि परसेंटेज डी वैल्यू के लिए होता है, तो वो वैल्यू किसका, तो जो पहला वेरिएबल, तो पहला वेरिएबल आई था, और आई की वैल्यू 0 से लेकर 9 तक, तो एरे ऑफ 0, 1, 2, 3 उसके कारण प्रिंट हो रहा है, और इस ए ऑफ आई इस परसेंटेज डी से है जो कि सेमीकोलन के बाद है, तो वो वैल्यू प्रिंट कर रहा है। तो देखो 0 में 2 ऐड हुआ तो 2, अगली बार 1 हुई आई की वैल्यू प्लस 2 तो 3, तो इस तरह मैंने एक एक से इंक्रीज करा के वैल्यू रख दी, प्लस 2 हर बार ऐड करा के। तो सिंपली आपने देखा कि एरे ऑफ 0 पे 2, एरे ऑफ 1 पे 3, एरे ऑफ 2 पे 4 एंड सो ऑन अप टू एरे ऑफ 9, 11 तक गया। लेकिन एरे ऑफ 10, चूंकि साइज आपने 10 लिखा, तो एरे ऑफ ए ऑफ 10 आप नहीं, मतलब एक्सेस कर पाओगे, हो तो जाएगा गार्बेज वैल्यू के साथ, क्योंकि एरे में दिक्कत क्या है कि सी प्रोग्रामिंग के साथ एक दिक्कत है, एरे का मतलब जो एंड पॉइंट होता है उसके बाद कोई एरर नहीं जनरेट करता है, लेकिन वो एक गार्बेज वैल्यू प्रिंट कर देगा जब मैं एरे ऑफ 10 या एरे ऑफ 15 जनरेट करने की, आउट ऑफ द बॉन्ड जाके भी कुछ आपको वैल्यू दे देगा, एरर शायद नहीं दे, बट पता नहीं, हो सकता है अलग कंपाइलर अब आ गए होंगे आईडी वगैरह में वो देते हो, यूजली नहीं देते थे पहले जब आप पुरानी बुक करोगे। तो यहाँ पे एरे का सिंपल कॉन्सेप्ट समझने में किसी को दिक्कत है,
प्लीज आस्क, डोंट हेजिटेट टू आस्क। सामने हो नहीं क्लास में तो आराम से आप पूछ सकते हो क्वेश्चन। आप अगर पूछना नहीं चाहते तो आप लिखो यहाँ पे, जो मैं पढ़ लूंगा यहाँ पे अगर कोई दिक्कत हो तो। सो नो क्वेश्चंस, आगे बढ़ें। ओके ओके, नाउ लेट्स हैव एन। तो एरे का इनिशियलाइजेशन पार्ट आप समझ गए होंगे। एरे को इनिशियलाइज करने के और भी तरीके हैं, वो मैं दिखाता हूँ आपको एक तरीका जो एरे को इनिशियलाइज करने का है। और तो यहाँ पे चलें अपन, एरे को इनिशियलाइज करने का तरीका, इस चीज को थोड़ी देर के लिए करते हैं डिलीट। एरे यहाँ पे 10 एरे साइज लिखा ना, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ये ब्रेस, कर्ली ब्रेस, और जो वैल्यू यहाँ पे लिख दूंगा, फॉर एग्जाम्पल 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 एंड 100। लेट्स नाउ रन इट। तो नाउ यू कैन सी आई हैव इनिशियलाइज्ड हियर ओनली। फॉर इनिशियलाइजेशन आई हैव टू पुट द वैल्यूज इन द कर्ली ब्रेसेस सेपरेटेड बाय ए कॉमा, सो इट हैज गॉट द वैल्यू फ्रॉम 10 to 100 बिकॉज वी आर प्रिंटिंग यूजिंग दिस फॉर लूप एंड यू गॉट द वैल्यू फ्रॉम रेंजिंग फ्रॉम 10 to 100। सो फॉर एरे ऑफ इंडेक्स 0 यू गॉट 10। यस यू गॉट द आइडिया। नाउ हियर मैं क्या करना चाह रहा था, एड्रेस प्रिंट करना चाह रहा था। ठीक है, तो एड्रेस को एक अलग प्रिंटअप में अपन प्रिंट कर लेते हैं। तो मैं ये दिखाना चाह रहा हूँ यहाँ पे कि कंसेक्यूटिव एड्रेस होती है। तो प्रिंट ऑफ स्लैश एन दे, यहाँ पे नहीं दूंगा, डायरेक्ट स्पेस दे दो बहुत सारा। एड्रेस ऑफ ए आई ए परसेंटेज पी, क्योंकि एड्रेस प्रिंट कर रहे हैं अपन, और यहाँ पे क्या करेंगे, एड्रेस ऑपरेटर यूज करेंगे। ठीक है, एड्रेस ऑफ ए आई, लेट्स एग्जीक्यूट इट। वो कंसेक्यूटिव एड्रेसेस आएंगे, वो मैं आपको दिखाना चाह रहा था। ठीक है, तो आप देखो यहाँ पे मैंने क्या कहा, इंटीजर की साइज 4 बाइट्स की होती है। तो देखो 0 पे B0, लास्ट का सिर्फ देखो तभी हम समझ पाएंगे। 0 ये हेक्साडेसिमल नंबर है, 0। 4 आगे बढ़ेगा 0 से 3 तक, तो ए ऑफ 0 का एड्रेस है क्योंकि 4 बाइट्स, 0 से 1, 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, फिर 4 से लेके उसी तरह 8 तक दूसरे का, तो 0, 4, 8। 12 को लिखते हो आप सी, तो यहाँ पे सी। ठीक है, 12 4 16, यानी कि 15 के बाद 16, इसका मतलब फिर से 0 पे जाना पड़ेगा, तो ये बी बन, एक आगे बढ़ गया, बी से हो गया सी, उसी तरह सी के बाद 4 8। तो ये कंसेक्यूटिव एड्रेसेस हैं एरे के लिए। तो एरे चूंकि आप, समटाइम्स सिचुएशन ऐसा होगा आपके प्रोग्राम में भी, अगर बहुत बड़ा एरे आप डिक्लेयर कर रहे हो और उतनी मेमोरी अवेलेबल नहीं है, तो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको समटाइम्स यू कैन बी डिनाइड फॉर ए वेरी वेरी लार्ज साइज ऑफ एरे, क्योंकि उस समटाइम्स मेमोरी कैन बी एग्जॉस्टेड, योर रैम डजेंट हैव मच स्पेस ऑफ गिविंग यू द एलोकेशन ऑफ ऑल द लोकेशन, तो ये रह देगा। दूसरी चीज ये है कि मैं चाहूँ तो यहाँ पे कुछ वैल्यू इनिशलाइज ना करूँ, मैं 5 ही वैल्यू इनिशलाइज कर रहा हूँ 50 तक, तो क्या होगा, गार्बेज वैल्यूज बाकी में स्टोर हो जाएंगे अगर प्रिंट करूंगा। तो लेट्स हैव ए लुक, कोई जरूरी नहीं है कि सारी वैल्यूज को मैं डिक्लेयर करूँ। अब देखो तो यहाँ 10, 20, 30, 50 तक तो ठीक थी, बाकी सबके लिए 0। तो बाय डिफॉल्ट वैल्यू यहाँ चूंकि ऑटोमेटिक वेरिएबल है, एरे है, तो 0s आपको यहाँ पे मिल रही है बाकी सबके लिए। सॉरी गार्बेज नहीं होती है, 0 ही होती है, मैं गलत था यहाँ पे। एरे में अगर वैल्यू इनिशियलाइज ना करूं तो बाय डिफॉल्ट बाकी एड्रेसेस पे 0 है। अगर कुछ भी ना करूं फिर प्रिंट करने की कोशिश करूं तो आप 0 ही पाओगे। ठीक है, तो दैट इज ऑल फॉर एरे इनिशियलाइजेशन एंड एरे डिक्लेरेशन। और एरे ये तो इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मतलब वन डायमेंशनल एरे। ठीक है, देन वी कैन हैव इन सी मल्टी डायमेंशनल एरेज ऑल्सो, सो विल सी अप टू 2 डायमेंशन और मैक्सिमम 3 डायमेंशन, एंड आफ्टर दैट वी डोंट बॉदर अबाउट द डायमेंशन बिकॉज वी कैन हैव एज मेनी ऑफ डायमेंशन इन एरे एज मेनी यू कैन थिंक, देर इज नो बाउंडेशन। या सो अब जैसा कि मैंने कहा कि एरे का नाम जो होता है वो एड्रेस ऑफ एरे ऑफ 0th, यानी फर्स्ट एड्रेस होता है आपके एरे का।
तो आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो, क्योंकि एरे के इंडेक्स को हम चेंज नहीं कर सकते, वो एक पॉइंटर है और उस पॉइंटर को हम चेंज नहीं कर सकते हैं। एर इक्वल टू एर प्लस वन आप नहीं लिख सकते हो, ठीक है, यू विल गेट एन एर। सो साइज ऑफ ऑपरेटर हम डिस्कस कर चुके हैं, तो इसको डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। नाउ पॉइंटर अरिथमेटिक, सो शुड आई कंटिन्यू और इज इट एनफ फॉर टूडे, लेट मी नो। So from my point of view, I will end for today because I know this is going beyond someone's understanding. Anyway, if you have any doubt, feel free to write me on any mode. Email, you can write me email messages. Even we have our WhatsApp group, or you can call me. So we can discuss if you don't get the idea. So D1 और D2 batch को मेरी ये सलाह है कि आप एरे से रिलेटेड कुछ प्रोग्राम अपने जो अपना टेक्स्ट बुक है उसमें से ढूंढें और करें उसको, ठीक है। एटलीस्ट जो सॉल्व्ड एग्जांपल्स एरे के दिए हुए हैं आप उनको करें, और साथ ही साथ पॉइंटर में भी कुछ करें आप। आपको दिक्कत हो देन वी कैन डिस्कस इट इन द नेक्स्ट लैब क्लास। और थ्योरी क्लासेस में जैसे हम चल रहे हैं तो आगे हम मल्टी डायमेंशनल एरे और पॉइंटर अरिथमेटिक्स की बात करेंगे, मतलब पॉइंटर वेरिएबल में हम क्या प्लस क्या माइनस कर सकते हैं और कौन कौन सा ऑपरेशन अरिथमेटिक का कर सकते हैं, क्या डिवीजन कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं या सिर्फ सब्सट्रैक्शन और एडिशन कर सकते हैं। सो दीज आर थिंग्स वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास व्हिच फॉल्स ऑन थर्सडे। सर यस सर, एक्चुअली D3 स्टूडेंट्स बैच के स्टूडेंट्स को आपसे कुछ बात करनी है लैब से रिलेटेड। यस सर। Yes, you can tell here. But let me first stop recording now.